कैबिनेट मिनिस्टर साहब, रिस्पेक्टेड चिराग पासवान जी, सेक्रेटरी श्रीमती नीता परवीन जी, श्री मिनहास आलम जी, ऑल स्टेट एंड यूटी मिनिस्टर्स, फॉरेन डिग्निटीज एंड ऑल पार्टिसिपेंट्स, देयर इज अ फेमस सेइंग, चैरिटी बिगेन्स एट होम. फॉर इंडियंस इट इज अ प्रोसेसिंग दैट ऑलवेज बिगेन एट होम. वी कम फ्रॉम द लैंड, वी आर मेकिंग कर्ड मिल्क टू इंक्रीज इट शेल्फ लाइफ एंड मेकिंग पिकल्स टू इम्प्रूव द शेल्फ लाइफ ऑफ सीजनल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स इज अ जनरल प्रैक्टिस. इन ओल्डर टाइम्स वी मेड फ्लावर फ्रॉम वीट एट होम. अवर गॉड कृष्णा हु एट कर्ड एंड ड्रैंक मिल्क is a great example of how Indian culture and tradition has promoted nourishment for ages. Today we have all gathered here to celebrate not just technology and innovation, but we are here to celebrate social and culture identity of Indian tradition, food that have played an important role in adding interest, variety and choice to the diet of global population. When we talk of tradition and culture, the very soul of any country, we immediately picture its villages, its farms, the people working on those farms, and the idea of prosperity that draws its direct inspiration from lush green agriculture landscape. Indian food processing sector focused on farm or non-farm enterprise that can be integrated into small farm to increase income and enhance livelihood. In essence, we relate the idea of prosperity to wealth and success of our smallholder farmers. Who are running the picture at back. Keeping the same in mind, the Ministry of Food Processing, Government of India, is determined to bring many benefits to small-scale farmers. Existing skill level within the farming family are normally sufficient to start a household scale food processing enterprise. As they will gain from traditional knowledge, we believe the small scale food processing can create diversified income and employment for farmers in rural villages and bring many different benefits to communities. Our objectives are focused on promoting processing enterprises as successful diversification enterprise for small-scale farmers. We are working towards reaching out to our regional stakeholders, the small processors and self-help groups for women entrepreneurs. This celebration of Indian food heritage here at Bharat Mandapam in the presence of esteemed dignitaries from around the globe is a testimony that India stands tall on the food map of the world. Our farmers, the first processors of our household, the house makers who are the backbone of this processing culture, had contributed immensely. And today, India food processing sector is one of the largest in the world. The demand, the processing food, is turning out to be the potential opportunity for the country's farmers. Opportunities in terms of increased production, great demand for raw material, for value-added products, diversification from grain-based crops to horticulture, and production of high-value processable varieties are tending to boost the income of the farmers. Through the platform of the World Food India, we are trying to bridge the infrastructural and logistical gaps of the India food processing sector by integrating domestic food processing industries. With global chain, we aim to bring together global food processors, manufacturers, logistic companies, cold chain players, startups, innovators, and food retailers. We take this opportunity to thank the farmers, processors, and small-scale industries for
our country for coming forward and joining hands in this initiative to show the rich culture and traditional heritage food to the world. We thank our industrialists who help in hand-holding of these small enterprises and have contributed greatly towards this sector. With this note, I thank all who are present here and wish this conclave a great success. Thank you. Jai Hind. Thank you very much indeed, sir, for your inspiring words and for highlighting the role of our rich culture, heritage and tradition in the future of food processing. Ladies and gentlemen, under the visionary leadership of Shri Chirag Paswanji, the Honorable Minister of Food Processing Industry, the Ministry has made significant strides in transforming the food processing landscape of India. Shri Paswanji's vision for the Ministry of Food Processing Industry is to make India a global food processing hub by integrating the latest technologies, promoting sustainable practices, and enhancing the capacities of farmers and small enterprises. He continues to lead efforts aimed at making India's food industry competitive, globally connected, and future-ready. His leadership is focused on ensuring that India leverages its vast agricultural resources and demographic advantage to drive growth, create employment, and position itself as a leader in the global food market. And I now have the proud privilege in inviting Shri Chirag Paswanji, Honorable Minister of Food Processing Industries, to kindly address the distinguished gathering. Thank you. इस मंच पर मौजूद ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर कंज्यूमर अफेयर फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन श्री प्रहलाद जोशी जी मौजूद यहां पर एमओएस मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग श्री रवनीत सिंह जी मौजूद यहां पर अनीता प्रवीण जी सेक्रेटरी मिनिस्ट्री फॉर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज मौजूद यहाँ पर मिनाज आलम साहब मौजूद यहाँ पर डिस्टिंग्विश्ड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स मौजूद यहाँ पर इंडस्ट्री लीडर्स मौजूद यहाँ पर फ्रेंड्स फ्रॉम अब्रॉड मौजूद यहाँ पर मिनिस्टर्स फ्रॉम वेरियस स्टेट्स मीडिया के पत्रकार साथी मौजूद यहाँ पर अलग अलग प्रदेशों से आए हुए तमाम हमारे साथी सबसे पहले आई वुड टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू वेलकम यू ऑल फॉर द थर्ड एडिशन ऑफ वर्ल्ड फूड इंडिया द थॉट बिहाइंड वर्ल्ड फूड इंडिया दिस इज द थर्ड एडिशन एंड वी स्टार्टेड दिस इन 2017 2017 में पहला एडिशन जब हम लोगों ने वर्ल्ड फूड इंडिया का किया था उसके पीछे सरकार की सोच प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को किस तरीके से ग्लोबली हम लोग लेकर जा सकें इस सोच के साथ इस उद्देश्य के साथ हम लोगों ने 2017 में इसकी शुरुआत की आज जब हम लोग इसका तीसरा एडिशन लेकर आए हैं किस तरीके से प्रोसेसिंग इंडस्ट्री से जुड़े हुए हमारे तमाम साथियों को ईज ऑफ बिजनेस मिले कोलैबोरेशंस हम लोग कर सकें एक्सचेंज ऑफ आइडियाज एक्सचेंज ऑफ टेक्नोलॉजीज हम लोग कर सकें यंग इनोवेशंस को कैसे एक प्लेटफॉर्म मिल सके स्टार्टअप आइडियाज को कैसे डेवलप करने का एक माध्यम मिल सके इस सोच के साथ हम लोगों ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार किया है जहां पर नेशनली इंटरनेशनली Every stakeholder who's concerned, who's related to food processing, कैसे वो सब एक मंच पर आए और किस तरीके से हम लोग इस इंडस्ट्री को बढ़ाकर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की एक पहचान बना सकें My Prime Minister is very clear with his vision जब वो विकसित भारत की बात करते हैं 2047 तक भारत को एक विकसित देश बनाने के लक्ष्य के साथ
मेरे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारी सरकार दिन रात हर वो संभव प्रयास कर रही है जिससे अलग अलग क्षेत्र आत्मनिर्भर बनकर भारत को एक विकसित देश बनाने की दिशा में आगे लेकर जा सके। नॉट ओनली एज अ मिनिस्टर फॉर फूड प्रोसेसिंग, बल्कि मैं मानता हूं कि ये एक ऐसा क्षेत्र है जिसका बहुत बड़ा योगदान भारत की इकोनॉमी में है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत को पहचान दिलाने में है। ये एक ऐसा सेक्टर है जो ना सिर्फ भारत जैसा देश जो कि कृषि प्रधान देश है, ना सिर्फ किसानों की बेहतरी के लिए अपना योगदान देता है बल्कि अनएम्प्लॉयमेंट जैसी समस्या पर भी काफी हद तक अंकुश लगाने की दिशा में कार्य करता है। ये एक ऐसा क्षेत्र है फूड प्रोसेसिंग का, और मेरे तमाम साथी जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, जो यहाँ मौजूद हैं, मैं इस मंच के माध्यम से आप सबका धन्यवाद भी करना चाहता हूं, क्योंकि आप लोगों का ही एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है भारत को सशक्त बनाने में, भारत के किसानों को मजबूती देने में, उनकी आर्थिक मदद करने में। तमाम हमारे नौजवान युवा साथियों को जहां इस सेक्टर में रोजगार की संभावनाएं आप लोग देने का कार्य करते हैं, तो वहीं आर्थिक पहिए को भी, भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी मजबूती देने का काम करते हैं। आज जब हम लोग गर्व से कहते हैं कि भारत दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड, और हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम लोग का लक्ष्य है कि आने वाले वर्षों में भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मजबूत अर्थव्यवस्था बनाने में जब हम लोग आगे बढ़ने का काम करते हैं, तो उसमें फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का महत्वपूर्ण योगदान है। और इस योगदान को कैसे हम लोग बढ़ा सके, ये वो मंच है जहां पर डिस्कशंस के माध्यम से, कोलैबोरेशंस के माध्यम से, B2B के माध्यम से, G2G के माध्यम से कैसे हम लोग इस इंडस्ट्री को और आगे बढ़ाकर लेकर जा सके। इस उद्देश्य के साथ वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 का आयोजन किया गया, प्रोसेसिंग विद प्रोस्पेरिटी, इस सोच के साथ हम लोग आगे बढ़ने का काम कर रहे हैं। प्रधानमंत्री जी की सोच है कि आने वाले दिनों में कैसे भारत एक फूड बास्केट के तौर पर दुनिया के सामने हम लोग अपने आप को प्रस्तुत कर सके, कैसे भारत कंट्रीब्यूट कर सके अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, कैसे भारत की फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक अपनी पहचान बना सके। मैं समझता हूं कि ये शुरुआत है, पर इस सोच को आगे बढ़ाने के लिए जितनी बाधाएं आएंगी उन बाधाओं को दूर करने के संकल्प के साथ हम लोग आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। एंड एज अ मिनिस्टर हेडिंग दिस मिनिस्ट्री, आई वुड लाइक टू एश्योर ईच वन ऑफ यू जो इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, आप लोगों की समस्या का समाधान ढूंढने की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर है। और ये विश्वास मैं आप सबको दिलाना चाहता हूं कि हर संभव प्रयास मैं, मेरा मंत्रालय, हमारी सरकार करेगी ताकि आपको वो ईज ऑफ बिजनेस मिले, वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिले। मैं जानता हूं कई तरीके की समस्याएं जब हम लोग आगे बढ़ते हैं हम लोग के समक्ष आती हैं, मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट्स को लेकर हो, टैक्स रेट्स को लेकर हो, अलग अलग मंचों पर अलग अलग एसोसिएशंस ऑर्गेनाइजेशंस के माध्यम से रह रहकर ये तमाम समस्याएं जो मेरे संज्ञान में आती हैं उनको ना सिर्फ उचित मंचों तक लेकर जाकर उसका हल निकालने का हम लोग कार्य कर रहे हैं, बल्कि इस प्रयास में भी हैं कि आने वाले दिनों में एक ऐसा इकोसिस्टम हम लोग तैयार कर सकें जिससे ना सिर्फ राष्ट्रीय स्तर पर बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी भारत के ब्रांड्स अपनी पहचान बना सके। आज इस मंच के माध्यम से आई वुड लाइक टू वेलकम ऑल द इंटरनेशनल डेलीगेट्स हु आर प्रेजेंट हियर। इंडिया कम्स विद एन अपॉर्चुनिटी वेयर वी कैन कोलैब टुगेदर, बीइंग एन एग्रो बेस्ड कंट्री, यू नो वेयर द फार्मर्स आर द बैकबोन, वी इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन देयर इज एन अबंडेंस हियर, हाउ टू कन्वर्ट दिस अबंडेंस इनटू अपॉर्चुनिटी इज व्हाट वी आर टारगेटिंग एट, इज व्हाट वी आर
aiming towards. And I think this platform provides us opportunities to collab with each other, provides us to share technologies, gives us an opportunity to interact with each other and share ideas, share technologies, share startup ideas, innovations. I would want and I would request you all to please feel free to interact. I, as a minister, am available 24 hours for you. And I hope that you have a comfortable stay here. During these 4 days, we'll be having interactions with each other. And I assure you, and I assure you on behalf of my government, that we are here with an open mind to collab, to take this industry to a level which provides opportunities for everyone, not only for the stakeholders belonging to this industry, but also every individual, to eradicate the hunger, to eradicate the misleading concepts that has been associated with this industry. मैं यहाँ पर आप सबका जहाँ पे स्वागत करता हूँ वहीं आप सबका धन्यवाद भी करता हूँ कि आप लोगों ने अपने अपने सुझाव भी इसमें देने का आप लोगों ने कार्य किया. मंत्रालय उन तमाम विषयों पर अध्ययन कर रहा है. पुनः मैं ये विश्वास दिलाता हूँ कि हमारे मंत्रालय के अलग अलग योजनाओं के माध्यम से प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना हो, PMFME स्कीम हो, PLI स्कीम के माध्यम से, इन तमाम माध्यमों से जहाँ हम लोग ये प्रयास कर रहे हैं कि जमीनी स्तर तक हम लोग इस इंडस्ट्री से लोगों को जोड़ पाए. मुझे आज खुशी होती है, बल्कि इस हॉल में भी मैं आप उन यंगस्टर्स का भी मैं यहाँ पर स्वागत करता हूँ जो अलग अलग कॉलेजेस से आए हैं, निफ्टन से भी यहाँ पर काफी स्टूडेंट्स आए हैं. आप सबका भी मैं स्वागत करता हूँ और मुझे खुशी होती है ये देखकर कि यंगस्टर्स इस इंडस्ट्री के साथ जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं. मुझे खुशी होती है जब हम लोग बोलते हैं कि फूड प्रोसेसिंग भारत का भविष्य है, ये इंडस्ट्री भारत का भविष्य है. और ऐसे में जब यंगस्टर्स को, उनकी तत्परता को मैं देखता हूं, उनके उत्साह को मैं देखता हूं इस क्षेत्र के प्रति, तो ये मेरे उस विश्वास को बढ़ाता है जिस सोच के साथ हम लोग इस क्षेत्र को आगे बढ़ाने की दिशा में कार्य कर रहे हैं. आप सबकी यहाँ पे मौजूदगी, उसके लिए मैं आप लोगों का धन्यवाद करता हूं. और मैं चाहता हूं कि जितने यंगस्टर्स हैं वो भी इस मंच पर अपने अपने सुझावों को कैसे हम लोग प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को आगे लेकर जा सके. आप लोग भी इन 4 दिनों के दौरान मुझसे व्यक्तिगत मुलाकात कर अपने सुझाव जरूर देने का कार्य करेंगे. आई विल बी अवेलेबल फॉर ऑल ऑफ यू थ्रू आउट द स्पैन ऑफ दीज 4 डेज. मिनिमम वेस्ट मैक्सिमम वैल्यू, इस सोच के साथ प्रोसेसिंग इंडस्ट्री आगे बढ़ने का काम कर रही है. हमारे अन्नदाता जो उत्पादन करते हैं उसमें वेस्टेज को कैसे हम लोग मिनिमाइज कर सकें, इसमें इस सोच में फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का महत्वपूर्ण योगदान रहता है. नई नई टेक्नोलॉजीज का भी हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और मैं धन्यवाद दूंगा मेरी सरकार का, मेरे प्रधानमंत्री जी का और आदरणीय वित्त मंत्री जी का, जिन्होंने इस बार के बजट में भी अलग अलग ऐसे प्रावधान, ऐसे प्रस्ताव जिन्होंने रखे जिसके माध्यम से वेस्टेज को हम लोग मिनिमाइज कर सके. आने वाले दिनों में इराडिएशन के माध्यम से 50 इराडिएशन यूनिट्स हम लोग खोलने जा रहे हैं, जिसके माध्यम से मुझे उम्मीद नहीं, पूरा विश्वास है कि जो वेस्टेज होती है उसको और भी काफी हद तक हम लोग मिनिमाइज कर सकेंगे. फूड टेस्टिंग लैब्स, 100 फूड टेस्टिंग लैब्स आने वाले दिनों में हम लोग खोलने जा रहे हैं, जो इस बात को सुनिश्चित करेगा कि गुणवत्ता के साथ कहीं पर किसी तरीके का कोई समझौता ना हो. ये तमाम ऐसे प्रयास सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं जो इस इंडस्ट्री को और ज्यादा सशक्त और ज्यादा मजबूती देने का काम करेंगे. पर मैं ये भी मानता हूं कि ये अभी महज एक शुरुआत है, अभी काफी लंबा रास्ता हम लोग को तय करना है और वो मिलकर ही हम लोग को तय करना है, इस उम्मीद के साथ कि आने वाले दिनों में
हम सब इसी तरीके से एक दूसरे का हाथ पकड़कर, एक दूसरे को सुझाव देकर हम लोग फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, ग्लोबली एक मजबूत पहचान देंगे। विकसित भारत जो हमारे प्रधानमंत्री जी की सोच है उसमें अपना योगदान देंगे और आने वाले दिनों में फूड बास्केट भारत बन सके, इस दिशा में हम लोग आगे बढ़ पाए। इसके लिए वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 में मैं आप सबका स्वागत करता हूं। आने वाले चार दिन हम लोग मिलकर मजबूती से फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को आगे लेकर जाएं। इसके लिए ये मंच हम लोगों ने तैयार किया है, पुनः यहां पर आप सबका मैं अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। आई वुड लाइक टू कंक्लूड बाय वेलकमिंग ऑल माय इंटरनेशनल फ्रेंड्स, ऑल द डेलीगेट्स फ्रॉम वेरियस कंट्रीज। आई वेलकम यू ऑल टू दिस टू वर्ल्ड फूड इंडिया 2024। कमिंग फोर डेज विल बी म्यूचुअली बेनिफिशियल फॉर ऑल ऑफ अस, दिस आई अश्योर। थैंक यू सो मच, थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद। हार्दिक धन्यवाद, थैंक यू सर फॉर योर विजनरी लीडरशिप एंड फॉर आउटलाइनिंग द गवर्नमेंट्स ऑन गोइंग इनिशिएटिव्स दैट विल फर्दर एलिवेट इंडियाज पोजिशन इन द ग्लोबल फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। It is honored to have the august presence of Shri Prahlad Joshi ji, Honorable Minister of Consumer Affairs, Food and Public Distribution and New and Renewable Energy. Shri Joshi ji's vision is to ensure that India's energy needs are met through sustainable and renewable resources while simultaneously securing the food distribution systems that guarantee food security and consumer welfare for all the citizens. His efforts are directed towards fostering a sustainable, transparent and efficient future in both the energy and the food sectors. Through his leadership, Shri Joshi ji continues to focus on socio-economic development by empowering consumers, protecting their rights, promoting clean energy and ensuring that no citizen is left behind in the distribution of essential resources. His dedication to driving change in these critical sectors is making a significant impact on India's growth trajectory. And I now have the proud privilege in inviting Sir to kindly share his insights on the vital intersection of food security and renewable energy in driving sustainable growth. Good morning to everyone. Union Food Processing Industries Minister, young dynamic leader, and my good friend Shri Chirag Paswanji, Union Minister for State for Food Processing Industries, Shri Ravneet Singh Bittuji, Secretary श्रीमती अनिता प्रवीण जी, श्री आलम जी, डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट, फॉरेन डिग्नेटरीज, सीनियर ऑफिशियल्स फ्रॉम द स्टेट, यूटीज, मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट, इंडस्ट्री लीडर्स, स्टार्टअप मेंबर्स ऑफ एकेडमिया एंड यंग फ्रेंड्स, मेनी ऑफ देम इट अपीयर्स दैट यू आर स्टूडेंट्स इन द वेरियस कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज, एस्टीम्ड पार्टिसिपेंट, लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं शुरुआत में इस भव्य मात्रा में ये थर्ड एडिशन को आयोजित करने के लिए मैं भी ये नहीं सोचा था इतने भव्य रूप में आयोजित किया गया है। इतना भव्य रूप में जो आयोजित किया गया है इसके लिए नेतृत्व दिए हुए हैं श्री चिराग पासवान जी को और श्री रवनीत सिंह जी को और सेक्रेटरी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को मैं हार्दिक हार्दिक बधाई देता हूँ। चिराग पासवान जी को मैंने तो इनके पिताजी से समय से मैं इनको जानता हूँ, तो बहुत डायनेमिक लीडर रह चुके हैं एज ए स्टूडेंट लीडर, एज ए पार्टी लीडर,
He was very, very active. Even during the 2014 to 19 also I have seen him, and 19 to 24 I was continuously interacting him with as a parliamentary affairs minister. Always proactive and positive attitude ke saath kaam karne wala ek bahut bada young leader hai. Main unko is bhavya tarike se aayojan karne ke liye main unko abhinandan karta hun. I am truly honored and privileged to be here with all of you today for the inauguration of World Food India 2024. This platform is a beacon of hope and innovation in the food processing sector, and I am delighted to see the enthusiasm and the commitment of everyone present here. World Food India, launched by Union Ministry of Food India in 2017, is a commendable initiative of the food processing and allied sectors. World Food India is a very good initiative to recognize the potential of the food processing sector, transforming India as food basket of the world. India's strategic geographic location, a consumer base over 1.4 billion people and a large workforce coupled with the conducive business environments makes it a prominent hub of the global food. हमारे चरक संहिता में एक चीज कहा गया है, हितभोक्ता, मितभोक्ता और ऋतुभोक्ता. हमको ये चरक संहिता हजारों हजारों वर्ष पहले का है. हजारों हजारों वर्ष पहले फूड के बारे में एक सेंटेंस में पूरा क्लियर एक डेफिनेशन दिया गया है. हितभोक्ता, हितभोक्ता क्या है? हितभोक्ता बोले तो हित में, देह हित में खाना है, खाने के लिए नहीं रहना है. सम पीपल आर हियर ऑन द अर्थ तो खाने के लिए है, कुछ जीवित रहने के लिए खाना है और खाने के लिए ही जीवित रहना है, ये दो विषय है. तो इसमें चरक संहिता में ये कहा गया है, आप सिर्फ जीवित रहने के लिए खाओ, हित मित में खाओ, मित भुक्ति. फ्रेंड्स, आई कैन टेल यू, जैसे प्राणायाम में, योगासन में कहा जाता है, पाणिनी जो लिखते हैं उसके बारे में, उसमें ये लिखता है, जैसे एक व्यक्ति पैदा होते है कितना सांस लेना ये निश्चित होता है, दैट इज डिसाइडेड, इतने सांस लेना है. ऐसे ही कितने आहार आपको कंज्यूम करना है ये भी डिसाइडेड रहता है. अगर वो 50 वर्ष में भी आप खा लेते हैं तो 50 वर्ष में चले जाते हैं, आप थोड़ा थोड़ा खाते हैं. इफ यू ईट, जो मितभुक्ति जो बोलते हैं, ऐसे करते करते आप 80 ईयर्स 90 ईयर्स तक भी आरोग्यपूर्ण जीवन जी सकते हैं. तो इसीलिए मितभुक्ति. ऋतुभुक्ति, ऋतुभुक क्या है? ऋतुभुक यह है कि ऋतु के अनुसार, हवामान के अनुसार खाना चाहिए. दिस हैज बीन एक्सप्लेन्ड थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स एगो, लेकिन आज क्या हो रहा है, इवन हमारा आयुर्वेदिक प्रिंसिपल एम्फसाइज़ ऑन द इंपॉर्टेंस ऑफ द ईटिंग ऑफ न्यूट्रिशियस बैलेंस्ड मील्स इन अप्रोप्रिएट क्वांटिटीज एंड अडॉप्टिंग वन ऑफ द डाइट टू द सीजनल चेंजेस ऑफ द फॉर द ऑप्टिमल हेल्थ. आयुर्वेद में भी इसके बारे में बहुत ठीक तरह से एक्सप्लेन किया गया है. लेकिन हमारा क्या हो गया आजकल हमारा देश में, आप इफ यू इमेजिन, हमने अभी जो देश में हो रहा है, नियरली अबाउट 80 करोड़ लोगों को, 80 करोड़ पीपल, इन लोगों को हम फ्री ऑफ कॉस्ट हर महीने अनाज पहुंचा रहे हैं, धान पहुंचा रहे हैं, ये दुनिया इमेजिन भी नहीं कर सकते जी. तो जब हम बोलते हैं हमारा इतना फेयर प्राइस शॉप है, कई देशों का इतना
आबादी भी नहीं है. सो दिस इज द क्वांटम व्हाट इंडिया इज हैविंग टुडे. एंड इसमें हमारा विरासत भी बहुत बड़ा है. तो विरासत इतना बड़ा है कि फूड के बारे में इवन ओनली इफ यू थिंक ऑफ द फूड, क्या क्या दक्षिण में क्या उगाता है, उत्तर में क्या उगाता है, पूर्व में क्या उगाता है, पूर्व में जो खाता है, दक्षिण में जो खाता है, इस राज्य में जो खाता है, इस जिले में जो खाता है, दूसरे जिले में जो खाते हैं, द फूड हैबिट्स इज सो डिफरेंट. एंड ओनली प्रॉब्लम व्हाट वाज नॉट रिकॉग्नाइज्ड बिफोर नरेंद्र मोदी कुड कम इज हमारा इतना इम्पोर्टेंस जो है फूड का और इतना हेल्दी फूड है, इतना हेल्दी प्रैक्टिसेस है, दीज थिंग्स वी नेवर ट्राई टू ब्रांड इट. हमारा फूड प्रोसेसिंग के लिए इंपॉर्टेंस ही नहीं था. अभी भी हमको मेरे ऊपर बहुत ही प्रेशर रहता है. 3-4 महीने से जब इस विभाग का मैं संभालने का शुरू किया तो प्रेशर क्या रहता है, ये एक्सपोर्ट के लिए दे दो, वो एक्सपोर्ट के लिए दे दो. अभी तो शुरू हुआ है शुगर एक्सपोर्ट के लिए अलाउ करो, ठीक है वो तो सोचेंगे, हम तो उसके विरोध में नहीं है पर से, वी आर नॉट कैटेगरिकली अगेंस्ट दिस और अगेंस्ट दैट, दैट इज अ डिफरेंट थिंग. बट इसमें प्रोसेसिंग कैसे करना है, ब्रांडिंग कैसे करना है, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री हमारा देश पूरा एक क्वालिटी के साथ ब्रांडिंग करके दुनिया में हम कैसे, जैसे माननीय प्रधानमंत्री जी ने इससे पहले जब फूड प्रोसेसिंग का ये हुआ था, वर्ल्ड फूड फॉर इंडिया हुआ था, तब उन्होंने कहा था हर एक डाइनिंग टेबल पे भारत का फूड रहना चाहिए. ये सोच कभी भी इसके बारे में विचार भी नहीं किया था. बट इसके बारे में जब विचार किया, अभी धीरे धीरे इस विचार को लेके लोग भी आगे आ रहे हैं. फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री भारत में एक बहुत बड़ी मात्रा में आगे बढ़ रहा है. तो इसीलिए मैं आपको और एक एग्जांपल बताता हूं हाउ इंडियन फूड इज वेल एक्सेप्टेड इन द मेजॉरिटी ऑफ द कंट्रीज इन द वर्ल्ड. मैं जस्ट लास्ट ईयर, ए ईयर बैक आई थिंक सेम टाइम लास्ट ईयर बिफोर इलेक्शन, आई वेंट टू ब्राजील. ब्राजील में मैं साओ पोलो गया था. साओ पोलो में मैंने पूछा कितने भारतीय हैं, तो एक हमारा मीटिंग था उधर, तब मुझे बोला गया मे बी 100, 200, 300. तब मैंने बोला तो हमको इधर तो खाना तो इधर जो मिलता है पिज्जा बर्गर वही खाना है, तो मैं नहीं खाता हूँ, मुझे लाइक नहीं होता है, मैं आई एम नॉट अगेंस्ट इट बट मेरे लाइकिंग में नहीं है वो. तो मैंने यही कहा कि जाना है क्या, नहीं सर एक इंडियन रेस्टोरेंट है. तब मैंने कहा कैसे है 200-300 लोगों के लिए इंडियन रेस्टोरेंट कैसे चलता है. साहब चलेंगे चलो. एक सरदार जी था, रोनित जी सरदार जी था, उनका कार्ड अभी भी मेरे पास है, फोटो भी मेरे पास है अभी भी. वो सरदार जी, मैंने बोला कब आए, बोला मैं 40-50 साल पहले आया, मेरा पिताजी के साथ आया. तब मैंने पूछा कैसे चलता है, ये बाहरी बात चला, सब हम अंदर चलो. अंदर देखे तो पूरा उनके ब्राजील के ही लोग बैठे हुए थे. तो लोग कहा ये भारत का फूड, अभी वो कहा भारत का फूड इतना फेमस हो रहा है, लोग हमारा फूड चाहते हैं, पीपल वॉन्ट टू ईट अवर फूड टूडे, दे लाइक इट. और वो सरदार जी भी जो आते थे इनके इतना प्यार से खिलाते थे, वो प्यार और वो टेस्ट दैट हैज ब्रांडेड दैट रेस्टोरेंट, दैट इंडियन रेस्टोरेंट, इट हैज मेड ए इंडियन ब्रांड देयर. दिस क्वालिटी एंड हमारा अप्रोच, दीज थिंग्स कैन चेंज अवर ब्रांड. हमारा क्या कहे, मैं लाइटर वेन में बताता हूं, कोई भी गलत मत मानिए जो फॉरेन डेलीगेट्स है. हमारा स्थिति क्या है, देखो एक कहा जाता है जब हम बर्थडे मनाते हैं ना, हम सिर्फ केक यूज करते हैं. आई एम नॉट अगेंस्ट, इवन माय डॉटर्स ग्रैंड डॉटर्स दे आल्सो डू दैट, आई एम नॉट एट ऑल अगेंस्ट इट, आई पार्टिसिपेट इन दैट आल्सो. बट
आई एम टेलिंग, इसके बीच में पीछे थिंकिंग क्या था, एक मुझे अनुभवी आदमी ने बताया था, जो एक कल्चर लाया है ना केक काटने का, केक काट के खाना, क्यों? तो कई वेस्टर्न कंट्री में केक के अलावा पहले और स्वीट के बारे में जानता ही नहीं था, तो इसलिए केक ही खा के कहते थे। हमारे इसमें जब श्रावण मास होता है, नवरात्रि होता है, ये होता है, हर दिन एक नया स्वीट ही करना, जो पिछले दिन के है दूसरे दिन नहीं करते, करेक्ट है ना मैडम? ये तो ऐसा है जी भारत का। तो इतना हमारे पास है, लेकिन हमारे ठीक तरह से ब्रांडिंग ना होने के कारण, ठीक तरह से क्वालिटी ना होने के कारण, हमारा मैंगो है, कितना अच्छा मैंगो है, मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में इतना अच्छा मैंगो होता है जी, लेकिन उसका ठीक तरह से पैकिंग करके, ठीक तरह से ब्रांडिंग करके, उसमें प्रोसेसिंग करके, और कोई आके वही आम लेके जाते हैं, वही आम से आम रस बना के एडवर्टाइजमेंट में दिखाता है, हम भी वही खाते हैं। तो इसमें चाहिए क्या? अभी देखो थोड़ा कोशिश हुआ, दक्षिण भारतीय के लोग इधर उधर उधर गए, इडली कितना फेमस है, वर्ल्ड फूड हो गया ऑलमोस्ट, इंडिया में तो हर राज्य में इडली है, अभी डोसा हर राज्य में है, बाकी सब बाकी भी है। आई एम नॉट टेलिंग बिकॉज आई एम फ्रॉम दक्षिण भारत, आई एम नॉट ओनली टेलिंग अबाउट दैट, बट हर राज्य में एक विशेषता होता है। केरल के अप्पम कितना फेमस हो गए अभी। ओनली थिंग इज दैट वी शुड प्रॉपरली मेक इट ब्रांडिंग, और ब्रांडिंग करके हमको बेचना। हम क्या करते हैं, ये भी मैं लाइटर वेन में कहता हूं, कोई भी इसमें गलत मत देखते, एकदम बहुत सीरियसली चल रहा है इसलिए बीच बीच में मैं कुछ बोलता हूं, आप कोई भी इसमें नेगेटिव मत लीजिए कृपया। एक हमारा एक बहुत बड़ा संत पंडित एक वेस्टर्न कंट्री में गए, हमारा स्थिति कैसे हो गए मैं आपको बताता हूं। संत पंडित विदेश में गए वेस्टर्न कंट्रीज में, उनको इधर एक न्यूड क्लब रहता है, ऐसे स्टोरी है, एज इट इज मत मानिए, उधर न्यूड क्लब रहता है, न्यूड क्लब में भी वो लोग बैठ के विचार विनिमय ये करते हैं। जब उधर क्लब में रहते हैं वो तो उधर और गलत काम नहीं होता है, लेकिन वो बैठ के सोच विचार समझ ऐसे करते हैं। इस संत को उधर बुलाया गया, देश सेंट वॉज कॉल्ड देयर, इंडियन सेंट, बहुत फेमस था, पंडित था, तो पंडित को बोला गया था जब आप भाषण देने के लिए, ये तो न्यूड क्लब है, सब बिना कपड़ा रहते हैं, तो ये जाने का निर्णय किया, बहुत कन्विंस किया, उधर कुछ ऐसा गलत काम नहीं होता है, आपको आना चाहिए, ये सब बोला, वो गए। जब ऐसे एंट्री करने से पहले उनको लगा, जब सब लोग न्यूड रहते हैं, बिना कपड़े रहते, मैं कपड़ा पहन के पैसे जाऊं, वो तो एक हमारा दक्षिण भारतीय लुंगी और एक बड़ा शर्ट कुर्ता पहन के गए थे, वो दोनों निकाल के कार में रख के अंदर चले गए। ठीक है, उधर लोग सोचते भारत से इतना बड़ा फिलोसोफर, इतना बड़ा संत हमको लेक्चर देने के लिए आ रहा है, हम इस दिन हमारा पूरा नियम तोड़कर कपड़ा पहन के उनको लेक्चर सुनना चाहिए। डिफरेंस इतना ही है, हम उसी के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन दे वॉन्ट टू फॉलो अस, दिस इज द थिंग टूडे इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ, इन एवरी एस्पेक्ट, इन एवरी सेक्टर ऑफ द लाइफ, पीपल वॉन्ट टू फॉलो इंडिया, मे इट बी योगा, मे इट बी अवर फैमिली सिस्टम, मे इट बी अवर फूड हैबिट्स, मे इट बी अवर व्यायाम पद्धति, हमारे कुटुंब में जैसा चलता है, सब मिल बैठ के खाना खाते, कितना आनंद लगता है। तो ब्रांड इसी से उत्पन्न होता है, नया नया वैरायटी इसी से उत्पन्न होता है, ब्रांड हमको क्रिएट करना है। ये माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में चिराग पासवान जी और रवनीत सिंह बिट्टू ये काम कर रहे हैं, मैं इसलिए उनको इतने बड़े मात्रा में जो किया है ना, इसके लिए मैं उनको अभिनंदन कर रहा हूं। ऐसे भारत के फूड के बारे में बहुत ही इंटरेस्ट है अब दुनिया में, तो आई मस्ट टेक दिस अपॉर्चुनिटी, आई मीन
acknowledge the resilience of dedication of our farmers. जो हमारा इतना उतना ज़्यादा उत्पादन हो रहा है, rice में ले लो, we are the one of the largest producer of the milk. But milk हमको processing करके, नया नया item create करके, अच्छे से अच्छे branding करके, PM साहब ने एक बार कहा था, तब मैं वो online सुन रहा था, zero defect, क्या है वो, मैं भूल गया, sorry. तो पीएम साहब ने जीरो डिफेक्ट ये कहा था. ये तो हमारा सोच में, तो टोटल ब्रांडिंग कैसे करना है ये हमको सोचना है, क्वालिटी कैसे करना है ये सोचना है. तो इसीलिए हमारा सब मिलके, द ऑल पुट टुगेदर, इंडस्ट्री, सरकार, एंटरप्रेनर्स, स्टार्टअप्स, ऑल पुट टुगेदर, हर एक चीज में हमको, मैं ये नहीं कह रहा हूं जो बाहर से आता है इसको विरोध करो, ऐसा नहीं है. ग्लोब हैज बिकम स्मॉल, ग्लोब हैज बिकम विलेज, वी कांट अफोर्ड टू डू दैट. तो इसीलिए मैं ये कहना चाहता हूं, विद दिस इनिशिएटिव ऑफ प्राइम मिनिस्टर, अंडर द गाइडेंस ऑफ प्राइम मिनिस्टर, वी नीड टू गो फॉरवर्ड. हमको इसमें बहुत बड़ी मात्रा में स्टार्टअप्स को बहुत बढ़ावा आजकल हम दे रहे हैं, और विकसित भारत में, जैसे प्रधानमंत्री जी ने कहा, विकसित भारत में हमारा फूड इंडस्ट्री भी एक महत्वपूर्ण रोल उसका है. तो इसीलिए हमारे पास क्वांटिटी है, वी हैव ए ह्यूज क्वांटिटी. हमारे पास हमारा युवा शक्ति, India is one of the most young countries of the world. Today I am telling you, people may be branding it well outside the India, but आने वाले दिनों में ये branding करने के लिए, ये packing करने के लिए, ये processing करने के लिए, दुनिया में काम करने के लिए बहुत कम लोग हैं जी. दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, इधर जो बैठे हैं ना यंग लोग, भारत will be only the country where it can fulfill the needs of the entire world. वो खिला में ना ले, whether in the food processing, it both in service and merchandise sector, India has to provide. If it is in service sector, good doctors, good nurses, good teachers, good yoga teachers, ऐसे कई profession में भारत का लोगों का रिक्वायरमेंट दुनिया में है. गुड सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, द वर्ल्ड नीड्स देम. सो वी शुड, हमको क्या है, समय के अनुसार वी शुड ट्राई टू इक्विप अवर सेल्फ वेल, दैट इज द नीड ऑफ द अवर. ऐसे ही फूड प्रोसेसिंग में, क्योंकि दुनिया का जो नीड है मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, इंडिया इज गोइंग टू बिकम मैन्युफैक्चरिंग हब. इंडिया इज गोइंग टू थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड. तो अपॉर्चुनिटी हमको मिलने वाला है. द पीपल हु वॉन्ट, हु थिंक्स डिफरेंटली, दे कैन डू वंडर्स. और कभी कभी बहुत लोग मेरे पास, चिराग जी के पास, बिट्टू जी के पास आते रहते हैं, क्योंकि वे आर मोस्ट एक्सेसिबल पीपल. क्यों आते हैं, हमको, हमारा ग्रेजुएट हुआ है, हमको नौकरी दे दो. नौकरी पूछने का बंद करो. मैं तो एक, मेरा पिताजी रेलवे में नौकरी करते थे, मेरा सब भाई रेलवे में नौकरी करते थे, मुझे भी बोला गया था आप अप्लाई करो, अप्लाई करो. मैंने बोला मैं नहीं अप्लाई करूंगा. मेरा पिताजी और मेरे माताजी मेरे बारे में सोचा था, हो गया, खत्म हो गया, ये तो कुछ करने वाला है, बर्बाद हो गया, ऐसे सोचे थे. लेकिन हमने इंडस्ट्री शुरू किया, कितने, 5000 से. जब 5000 से हमने शुरू किया, आज मेरे पास More than 600 people are working today after 30 years. तो मत सोचो सिर्फ नौकरी को जाने के लिए. इंडिया के फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में जो इंटरेस्ट लेके आए हुए नौजवान लोगों को मैं आपको निवेदन करता हूं, देर इज अ वेरी ह्यूज अपॉर्चुनिटी इन द वर्ल्ड. देर इज अ ह्यूज अपॉर्चुनिटी. ये फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लेके सभी भारत के जो प्रोडक्ट है, और माननीय प्रधानमंत्री जी ने भारत को एक अच्छे ब्रांडिंग किया है. अभी दुनिया में देखो, जहां भी जाते हैं भारत का बात सुनना चाहते हैं. भारत का ओपिनियन क्या है,
वो सोचते हैं। और देश में पहली बार इन द 77 ईयर्स ऑफ इंडियाज इंडिपेंडेंट हिस्ट्री फर्स्ट टाइम ए प्राइम मिनिस्टर इज डेयर टू गो टू यूएस ऑल्सो इज डेयर टू गो टू रशिया ऑल्सो इज डेयर टू गो यूक्रेन ऑल्सो एंड टेल देम व्हाट इज द स्टैंड ऑफ द इंडिया दिस इज द इंडिया टूडे। तो भारत एक ब्रांड बन गया है। इस ब्रांड में हम फूड प्रोसेसिंग भी हम कर सकते हैं। इससे ज्यादा मैं अभी नहीं बोलूंगा मैं आपको, क्योंकि बहुत ही इसका इंपॉर्टेंट, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फील्ड वेयर इंडिया कैन अचीव टू ए न्यूअर हाइट्स विद दीज वर्ड्स। ये तीन चार दिन का जो हमारा वर्ल्ड फूड इंडिया का इस मीट है, इसको मैं पूरा आई विश द एवरीवन हु हैज पार्टिसिपेटेड ऑल द बेस्ट एंड द यंग स्टूडेंट्स यंग पीपल हु हैव कम हियर यू शुड बिकम एंटरप्रेनर एंड यू शुड बी जॉब प्रोवाइडर्स विद दीज वर्ड्स। Once again, I thank entire ministry and minister for having this organized in a such a huge way. Dhanyavaad, namaskar. माननीय मंत्री महोदय जी का आपके मार्गदर्शन और आपके प्रेरणात्मक संदेश के लिए हम सभी की ओर से हार्दिक धन्यवाद। The journey of food processing in India embodies the nation's ancient wisdom and its ability to embrace progress. Let's commemorate the achievements of the food processing sector by unveiling the coffee table book. This book highlights the industry's growth, innovation and transformative journey. May I now request honorable ministers on the stage to kindly officially unveil the coffee table book. And a round of applause, ladies and gentlemen, as we officially unveil the coffee table book for World Food India 2024. Thank you, honorable ministers, for kindly doing the honors. We now have the privilege of announcing the inauguration of food processing units supported by the Ministry of Food Processing Industries. This mission reflects the government's efforts to build a robust infrastructure for food processing across the country. खाद्य प्रसंस्करण उद्योग की ये नई इकाइयां हमारे देश में कृषि और खाद्य संसाधनों के बेहतर उपयोग को सुनिश्चित करेंगी और खाद्य उत्पादों के मूल्यवर्धन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी। यह पहल सतत विकास, रोजगार सृजन और कृषि क्षेत्र को सुदृढ़ करने की दिशा में एक बड़ा कदम है। यह पहल न केवल खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र में नवाचार और विकास को बदलाव देगी, बल्कि किसानों, उद्यमियों और समाज के सभी वर्गों को सशक्त करेगी। May I now request our honorable ministers to kindly do the honors of inaugurating this vital unit's Samvardhan, which will serve as a cornerstone for growth and innovation in the food processing sector. We now move to a very significant moment in today's event, the disbursement of credit-linked subsidies to 25,000 PMFME beneficiaries and the sanction of seed capital to 70,000 SHG members. Credit-linked subsidy or BEEJ पूंजी वितरण की पहल हमारे प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद प्रसंस्करण उद्यम PMFME योजना के तहत की जा रही है, जिसका उद्देश्य सूक्ष्म उद्यमियों को, स्वरोजगार समूहों और अन्य लाभार्थियों को सशक्त बनाना है। यह वितरण न केवल उन उद्यमियों को वित्तीय सहायता प्रदान करेगा, बल्कि उन्हें आत्मनिर्भर भारत के निर्माण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का अवसर भी देगा। इस सहायता के माध्यम से वे अपने व्यवसायों को विकसित कर सकेंगे,
नए अवसरों का निर्माण कर सकेंगे और हमारे देश की आर्थिक समृद्धि में योगदान दे सकेंगे। विनम्र अनुरोध है माननीय मंत्रीगण से कि आप कृपया अपने शुभ हस्तों से आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत प्रमोशन और वोकल फॉर लोकल के तहत 25,000 पीएम एफएमई लाभार्थियों को क्रेडिट लिंक सब्सिडी का शुभारंभ करें। धन्यवाद। अनुरोध है माननीय मंत्रीगण से कि आप कृपया अपने शुभ हस्तों से पीएम एफएमई योजना के तहत महिला उद्यमी समागम समर्थन से सशक्तिकरण के तहत 70,000 स्वयं सहायता समूह के सदस्यों को बीज पूंजी की मंजूरी का अनुदान करें। धन्यवाद सर। एज वी मूव फॉरवर्ड इन टुडे सेलिब्रेशन ऑफ इनोवेशन एंड एक्सीलेंस वी नाउ हैव द ऑनर ऑफ अवार्डिंग द स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज विनर्स। द मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज इज प्रमोटिंग इनोवेशन बाय एक्टिवली सपोर्टिंग स्टार्टअप्स इन द सेक्टर एंड नर्चरिंग फ्रेश आइडियाज एंड टेक्नोलॉजीज। Through initiatives like the Startup Grand Challenge, it encourages and rewards groundbreaking solutions in the industry. We would kindly invite the winners to come up on the stage to receive their awards and requesting honorable ministers to kindly do the honors of presenting the awards to the Startup Grand Challenge winners. The first category, the problem statement one, or valorization of residue and water emerging from agri and food value chains. The winners are Dharaksha Eco Solutions Private Limited. Let's put our hands together, ladies and gentlemen, for the winners. And the winner in this category is Billion Carbon Solutions Private Limited. Please put your hands together for the Billion Carbon Solutions Private Limited as they come up to receive the award. And the winners in the category is Brahmaputra Techno Pharmaceuticals Private Limited. We move to the next category, problem statement two. Novel technologies for development of nutritious and palatable food products, and the winners are Proleri Technologies Private Limited. And our winners for this category are Clear Meat Private Limited. And ladies and gentlemen, finally we move to the last category, the problem statement three, improving water use efficiency through process modifications. And the winners for the category are Future Eco Ventures LLP.
Let's once again put our hands together to all our deserving winners who have won the award today. And we thank our honorable ministers for kindly doing the honors. Mananiya Mantri Gan ka hardik dhanyavad. Hardik dhanyavad, sir. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, we now have the great honor of hearing a special message from the Honorable Prime Minister of India, who has been a guiding force behind India's ambitious journey towards self-reliance and global leadership in food processing. May I now request Srimati Anita Praveen, Secretary, Ministry of Food Processing Industries, to kindly read the message by the Honorable Prime Minister. I have the honor of reading the message that has been sent by Honorable Prime Minister for the event. It is a pleasure to learn about the organization of World Food India 2024. Greetings and best wishes to all the participants who have come from various parts of the world. The participation of several nations showcases World Food India 2024 as a vibrant platform for the brightest minds from global food industry, academia, and research to make the most increasing opportunities, share and engage in a two-way learning from each other's experiences. India has a vibrant and diverse food culture. The backbone of Indian food ecosystem is the farmer. It is farmers who have ensured the creation of nutritious and delicious traditions of culinary excellence. We are supporting their hard work with innovative policies and focused implementation. In the modern era, through progressive agricultural practices, strong administrative frameworks, and cutting-edge technologies, our effort is to ensure that India sets global benchmarks for innovation, sustainability, and safety in the food sector. During the last 10 years, we have introduced wide-ranging reforms to transform the food processing sector through multi-dimensional initiatives such as 100% FDI in food processing, Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana, formalization of micro food processing entrepreneurs, production-linked incentive scheme for food processing industries. We are creating a strong ecosystem of modern infrastructure, robust supply chain, and employment generation across the country. An important part of our vision is to empower small enterprises. We want our MSMEs to flourish and become an integral part of the global value chain. At the same time, encourage women to become micro entrepreneurs. At such a juncture, World Food India is an ideal platform for us to work with the world through B2B interactions and exhibitions, reverse bias alumites, and country, state, and sector-specific sessions. Additionally, the organization of Global Food Regulators Summit by the Food Safety and Standards Authority of India, FSSAI, will bring together global regulators, including WHO, FAO, and several prestigious domestic institutes, to discuss a wide gamut of issues such as food safety, quality standards, and best practices. Further, I am sure that important topics such as food irradiation, to enhance food safety and reduce food wastage, plant-based proteins to promote nutrition and sustainability, as well as the circular economy, will be showcased. Let us march ahead and realize the dream of building a sustainable, safe, inclusive, and nutritious world. Signed, Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi. Thank you. Thank you, ma'am. And we convey our gratitude to the Honorable Prime Minister, sir, for his inspiring words. Honorable Prime Minister's message continues to drive our efforts towards innovation, growth, and sustainability in the food processing sector. And as we near the conclusion of this inaugural session, may I now invite Sri Minaz Alam, Additional Secretary, Ministry of Food Processing Industry, for the words of thanks. Let's put our hands together to welcome, sir.
Honorable Minister for Consumer Affairs, Food and Public Distribution, New and Renewable Energy, Shri Prahlad Joshi Ji. Honorable Minister of Food Processing Industries, Shri Chirag Paswan Ji. Honorable MOS, Food Processing Industries and Railways, Shri Ravneet C. Bittu Ji. Member Niti Aayog, Shri Ramesh Chand Ji. Distinguished ministers from states and union territories, respected Secretary of Food Processing Industries, respected CEOs, industry leaders, respected ambassadors, foreign dignitaries, senior officials from industries and departments, states and union territories, our esteemed guests, friends from academia, media, students, ladies and gentlemen. We are gratitude to Honorable Prime Minister for his inspiring message on the occasion of World Food India 2024. I would like to thank our Honorable Minister Consumer Affairs, Food and Public Distribution, New and Renewable Energy for gracing this occasion with his august presence and sharing his invaluable insights with us. I would also like to extend a heartfelt gratitude to our Honorable Prime Minister, our final Food Processing Industries, Minister of Food Processing Industries, for being instrumental to the success of World Food India and inspiration for all of us. Your guidance shall go a long way in shaping the future of our food processing sector. I would also express thanks to Honorable MOS Food Processing Industries and Railways, Sri Ravneet Singh Bittu Ji, for his unwavering support and contributions throughout the preparation for World Food India. I express my gratitude towards all dignitaries, diplomats, industry leaders, startups, innovators, stakeholders of food processing sector for their dedication and commitment to development of food processing and allied sectors. I would also like to express my sincere gratitude to the Secretary of Food Processing Industries, Srimati Anita Parveen, for her exceptional leadership and vision in organizing World Food India. The event has provided a remarkable platform to showcase India's food processing potential and foster meaningful partnerships on a global scale. Moreover, the success of this event is largely attributed to all the business leaders, CEOs, industry representatives for their participation. I would also like to thank our partner, FICCI, as well as knowledge partner Invest India for their contribution on this occasion. I'd also like to thank the Union Bank of India for the credit link subsidy dispersal on this occasion. I'd like to express my sincere appreciation to everyone present here for contributing to steadfast development of food processing sector through their knowledge and expertise. We envision that World Food India will continue to provide all the stakeholders in the food processing value chain a platform for growth, fostering meaningful partnerships and positioning India on the global food map. Once again, thank you all. We look forward to your continued support in the future. Thank you. Thank you, sir. We thank once again our Honorable Ministers for sparing your time. Our Honorable Ministers will now be proceeding for the inauguration of the exhibition, which is being organized at Hall Number 14 on ground floor. I would request all other dignitaries to kindly proceed for the inauguration of the exhibition from the left-hand side exit. From my left-hand side exit, everyone is requested to kindly proceed. So, ladies and gentlemen, this concludes the inaugural session of World Food India 2024. And I would like to once again thank all our esteemed dignitaries, honorable ministers, and to each one of you.